हेलो गुड मॉर्निंग है सबको। आप सभी को यहाँ पे कंप्यूटर से रिलेटेड सारे जवाब मिलेंगे, वो भी हिंदी में अलग अलग वीडियोस में। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है हमारी जो कीबोर्ड की तीनों लाइन हैं, इन पे टाइपिंग की प्रैक्टिस आप शुरू कैसे कर सकते हैं और उसे कंप्लीट कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम पहले MS वर्ड को ओपन कर लेंगे। ये वाले तरीके के पीछे मैं वीडियो बनाऊंगा, काफ़ी लोगों के काफ़ी क्वेश्चंस आए हैं इसके पूछने के लिए। ठीक है, और यहाँ पे हम थोड़ा सा वीडियो को शुरू करते हैं बताना। सबसे पहली चीज़ जो आएगी वो हमारे हैंड की प्लेसिंग आएगी, हमारे हाथ जो वो है हम कैसे रखने हैं। ये हर एक फिंगर के हिसाब से है। हमारी जो इंडेक्स फिंगर है उन पे दो दो कीज आएंगी ऊपर से नीचे तक सारे कीबोर्ड पर। हैंड्स की जो प्लेसिंग है वो ASDF सेमीकोलन L के J पर रहेगी, लेफ्ट और राइट की। इस तरीके से नीचे से बिल्कुल इक्वल रहने हैं कीबोर्ड पर कीज पे फिंगर्स को। और यहाँ पे हम रूल्स कुछ बात कर लेते हैं, जब हम टाइप कर रहे हैं तो कैसे होना चाहिए। हमारे हाथ इक्वली अरेंज होने चाहिए। ठीक है, स्पेस जो है वो थंब से प्रेस होगा। जब लेफ्ट हैंड से टाइप करेंगे तो राइट वाला थंब यूज़ होगा, और जब राइट हैंड से टाइप कर रहे होंगे तो लेफ्ट वाला थंब यूज़ होगा। और डिफरेंस जो है बिटवीन स्पेस और टेक्स्ट का जब हम टाइप करेंगे तो कम से कम 1 सेकंड का रहेगा ही रहेगा। आपने कंप्यूटर स्क्रीन को और कीबोर्ड को नहीं देखना है। कोई बुक नोटबुक वगैरह आप स्क्रीन के लेफ्ट या राइट पे रख लेंगे, उसकी तरफ ही देखेंगे, उसके अलावा कहीं नहीं देखेंगे। आपको जो हमारे आपके जो हाथ है वो हमेशा सेंटर वाली लाइन पर ही रखने हैं, जो कि है ASDF सेमीकोलन L के J। चाहे आप ऊपर वाली लाइन टाइप की प्रैक्टिस कर रहे हो या नीचे वाली लाइन के लिए टाइपिंग की प्रैक्टिस कर रहे हो। इसमें बता दिया गया है कि ASDF वाली जो लाइन है चाहे वो। और आपको डेली एक एक घंटे ये 3 हफ्ते तक प्रैक्टिस करना है। हर एक चैप्टर के 3 वीक हैं। ठीक है, तो आपकी तीनों लाइनों के 9 वीक आपके चले जाएंगे, लगभग 2 सवा 2 महीना। यहाँ पे हम आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों वीक का दिखाएंगे और तीनों लाइनों का दिखाएंगे। सेंटर वाली जो लाइन है हमेशा आप उसी को ही पहले यूज़ करना शुरू करेंगे, उसी की ही टाइपिंग प्रैक्टिस हम सबसे पहले करेंगे। तो वीक 1 हम शुरू कर रहे हैं। आपने इस तरीके से ए स्पेस हमारे माइंड को रेडी बिल्कुल रेडी करना है बिना देखे टाइप करने के लिए, कि ये वाली की यहीं पर आती है। इस तरीके से ASDF और इसके साथ साथ आप G तक भी यहाँ पे हम प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि जो हमारी इंडेक्स फिंगर है उस पर हमारे 2 लेटर्स रहेंगे, F और G। सेम हमारा रहेगा सेमीकोलन L के J वाली लाइन के लिए, और J के साथ साथ उसमें H भी आ जाएगा। ये ऊपर वाला G मैं पहले बताना भूल गया था, टाइप करना भूल गया था। ये यहाँ पे आपने उसी तरीके से ए स्पेस ऐसे करते करते ये सारी लाइनें ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है। आराम आराम से प्रैक्टिस करना है, बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी है। इस टाइम अगर आप जल्दबाजी करेंगे तो वो आपको आगे तक नुकसान देगा। बिल्कुल स्लोली एक एक सेकंड के डिफरेंस पे आपने टाइप करना है। ऐसे ही सारी लाइन अलग अलग, हाथ आपके वैसे ही रहेंगे और अपने आप को बिल्कुल भी चीट ना करें। डेली प्रैक्टिस करनी है, ये चीज़ ध्यान रखें। और एक चीज़ आप हमेशा याद रखें, चाहे अपने फील्ड में कोई भी नंबर 1 है और चाहे भी कोई भी नंबर लास्ट है, चाहे कोई बिगिनर है चाहे कोई टॉप पर है, आज की डेट में हम लोग जितने भी जॉब कर रहे हैं या अपना बिजनेस चला रहे हैं, सभी के बीच में एक चीज़ बड़ी ही कॉमन है, वो है टाइपिंग। कंप्यूटर पे टाइप सभी को करना पड़ता है, चाहे वो एक छोटा से छोटा ऑपरेटर है, चाहे वो कोई बड़े से बड़ा इंजीनियर है, चाहे वो किसी मर्जी डिग्री को लेके बैठा है। पर अगर आप आज की डेट में जॉब कर रहे हैं या अपना बिजनेस रन कर रहे हैं तो आपको कंप्यूटर की नीड होगी ही होगी, और उनमें सबसे ज़्यादा कॉमन चीज़ रहेगी आपकी कंप्यूटर की टाइपिंग। ठीक है, इस तरीके से आप अगर मैं वही ए स्पेस करके अगर सारी लाइनों को दिखाता तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती, इसीलिए मैंने उसे कट करके शॉर्ट करके मैंने आपको दिखाया है कि जैसे ए स्पेस ऐसे ही एस स्पेस ऐसे ही डी स्पेस ऐसे ही ये सारी लाइनें आपको फॉलो करनी है।
ठीक है। वीक 2 में जैसे ए स्पेस था, वो ए स्पेस, एस स्पेस, डी स्पेस, एफ स्पेस, ये चारों और जी स्पेस, ये पांचों एक साथ आ जाएंगे। ठीक है। ये 20 लाइन्स पर डे हो जाएंगी आपकी, या फिर आप कह सकते हैं कि आधा घंटा ये लेफ्ट वाला हैंड और आधा घंटा जो है, हाफ एन आवर जो है आपका राइट हैंड आपका यूज़ आप प्रैक्टिस में करेंगे। ठीक है। इसी तरीके से राइट हैंड जैसे सिंगल सिंगल लेटर पहले हो रहे थे, अब वो पांचों के पांचों एक एक साथ हो रहे हैं और 20-20 लाइनें डेली की हो रही हैं। वीक 3 में हम इनको मिक्स कर देंगे, जो कि माइंड को अच्छे से याद हो जाए। और याद रहे कि देखना अभी भी नहीं है कंप्यूटर स्क्रीन या कीबोर्ड की तरफ, अपने आप को बिल्कुल चीट मत करिएगा। अब एक लेटर इधर से, एक लेटर इधर से, सेम फिंगर का एक लेटर, फिर इधर से, फिर उधर से, फिर लेफ्ट हैंड से, फिर राइट हैंड से, फिर लेफ्ट हैंड से, फिर राइट हैंड से। ये आपने प्रैक्टिस करना है, ये डेली आपने प्रैक्टिस करना है, 1 घंटा कम से कम करना ही करना है। वैसे मैं यहाँ पे आपको 40 लाइन बता रहा हूँ, आप 40 करें, 20 करें, 30 करें, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। बात यह है कि आप अपने आप को चीट ना करें बिल्कुल भी। सिर्फ मेमोराइज आपने करना है, अपने दिमाग को अच्छे से याद कराना है कौन सी फिंगर पे कौन सी की आती है। और ये जिस तरीके से हमने एक लाइन करी है बीच वाली, इसी तरीके से हमारी अबव लाइन, फिंगर हमेशा यहीं रहेंगी, ASDF सेमीकोलन LKJ पे ही। इसी तरीके से हमारी ऊपर वाली लाइन, और इसी तरीके से हमारे नीचे वाली लाइन, ये जो सेंटर लाइन से नीचे और सेंटर लाइन से ऊपर है। ठीक है, जैसा पिक्चर में पहले भी दिखाया हुआ है, ऐसे ही आपने ये सारा पूरा का पूरा चैप्टर जो है ये करना है, वीक 1, वीक 2, वीक 3। फिर इसके बाद जो इसका आगे का रहेगा, उसके लिए मैं आपको एक सेकंड वीडियो बना दूंगा, लाइक 2 या 3 हफ्ते बाद एक सेकंड और वीडियो हम बना देंगे। ठीक है। उसके साथ ही साथ हम हिंदी टाइपिंग भी उसमें थोड़ा सा इंक्लूड करेंगे कि हिंदी टाइपिंग को, क्योंकि पहले मैंने सिर्फ कीबोर्ड पे कैसे देखना है इंग्लिश से हिंदी, वो वाला बनाया हुआ है वीडियो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ, वहाँ से आप देख लीजिएगा कि हिंदी का कीबोर्ड आप कैसे घर पर ही तैयार कर सकते हैं। आपको कहीं कुछ जाने या करने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास सिर्फ कंप्यूटर और उसमें MS वर्ड इंस्टॉल होना चाहिए। ये ऊपर वाली लाइन के लिए है, QWERT, ये लेफ्ट हैंड पर आ जाएंगे। POIUY, ये जो है ये राइट हैंड पर आ जाएंगे। और सेम वैसे ही प्रैक्टिस करने हैं फर्स्ट वीक में, 10 लाइन्स अ डे। ठीक है। और हर एक लेटर में एक एक सेकंड का आपको डिफरेंस होना चाहिए। वीक 2 में वही पूरा का पूरा जो कीबोर्ड की आपकी 5 जो कीज़ हैं, वो लेफ्ट हैंड वाली भी, राइट हैंड वाली भी। और फिर वीक 3 में मिक्स, ऐसे ही नीचे वाली। वीक 1 में सारी कीज़ अलग अलग, 10 लाइन्स अ डे, लेफ्ट हैंड से भी और राइट हैंड से भी। 1 आवर कम से कम देना ही, आप उसमें 10 लाइन करें, 5 लाइन करें, 15 लाइन करें, पर स्पीड ज़्यादा ना तेज़ हो। सेकंड वीक में वही पांचों के पांचों एक साथ, एक एक स्पेस के बाद। और थर्ड वीक में एक लेफ्ट हैंड से, एक राइट हैंड से, एक लेफ्ट हैंड से, एक राइट हैंड से। अपनी प्रैक्टिस अच्छे से करें, ध्यान से करें। कोई दिक्कत हो मेरे से कमेंट करके पूछ लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए बीच में से काटी गई थी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, आपको डेली अपडेट्स मिलते रहेंगे।